हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप से सर्दी खांसी गले में खराश से राहत मिलती है। बच्चों से लेकर बूढ़ों तक इसे सभी ले सकते हैं। इसमें हल्दी अड़ुलसा तुलसी से बनकर तैयार होता है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। ये आपको आयुर्वेदिक मेडिकल पर 90 रुपए में 100 ml की बोतल मिल जाती है। इसे लेने का तरीका कैसा है, तो इसे 10 से 15 ml दिन में 2 से 3 बार आपको लेना है। बच्चों को 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार बिना पानी के देना है। ऐसे ही आयुर्वेदिक हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।